डकार में एक्चुअल होता क्या है? इसमें होता क्या है कि हमारे शरीर की फालतू हवा को बाहर निकल रहा होता है। ये फालतू हवा आती कहाँ से है? जब हम खाना खा रहे होते हैं तो खाने के साथ साथ कुछ फालतू हवा हमारे ऊपरी डाइजेस्टिव सिस्टम या पाचन सिस्टम में चली जाती है। उस हवा को निकालने के लिए हमारा शरीर डकार लेता है। हमें किन किन कंडीशन में बहुत ज्यादा डकार आती है? अगर हम जोर जोर से हंस रहे होते हैं, अगर हम कार्बोनेटेड लिक्विड या कोल्ड ड्रिंक पी रहे होते हैं, हमें बहुत ज्यादा डकार आ रही हो तो हमें क्या करना चाहिए? हमें एक साइड के बल लेट जाना चाहिए, हमें जनरल पी लेनी चाहिए, हमें बॉडी का मूवमेंट करना चाहिए।